सो तो अब इसमें जब लब की आवाज आती है, अब लब के अंदर हम लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल जिसमें यानी कि ऑटो वेंट्रिकल्स वॉल्व जो है क्लोज हो रहे हैं। अगर यहाँ पे लब की आवाज के अंदर जिस बहुत ही आपकी डिम हो जाए, ना फील ना हो, तो इट्स मीन कि जो प्रेशर वेंट्रिकल्स में डेवलप होना है वो डेवलप नहीं होगा, जिससे ऑटो वेंट्रिकल्स जो है वॉल्स जो है वो बंद हो सके। ठीक है, या वो बंद हो रहे हैं बट प्रेशर इतना नहीं है वेंट्रिकल्स के अंदर कि वो प्रॉपरली सफिशिएंटली ब्लॉक बंद हो जाए। अब इसी तरह से हम सेमील्यूनर की बात करें, सेमील्यूनर वॉल्व जो है अब ये सॉफ्ट होते हैं, शार्प होते हैं। अगर ये लॉर्ड होंगे, अगर ये जो कम होंगे, डिम होंगे, तो इट्स मीन कि सेमील्यूनर वॉल्व, इट्स मीन जो पंपिंग हम कर रहे हैं वेंट्रिकल्स के अंदर वो प्रॉपर नहीं है, वेंट्रिकल्स जो है प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रहे। ठीक है, पहले में हम जो है लब से हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि एट्रियम का फंक्शन या एट्रियम और वेंट्रिकल्स का जो स्टार्टिंग जो हमारा जो है पी वाला जो पी वाला जो वैल्यू है, पी वेव जो है वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही। सेकंड के अंदर हम वेंट्रिकल्स का फंक्शन हम आइडेंटिफाई करते हैं। क्लियर बात यहाँ तक? यस सर। यस सर। ये देखिए, तो यहाँ पे लब एंड डब की एक डायग्राम दिखाई गई है। ठीक है, लब क्लोजर ऑफ द ऑटो वेंट्रिकल वॉल्व, ट्राइकप्स वॉल एंड मिट्रल वॉल, ये दोनों बंद होंगे। तो ये लब की बात, डब इज ऑर्टिक एंड पल्मोनरी, जब बंद होगा तो उस टाइम वो होगा। अब जो लब का ताल्लुक है वो एट्रियम के साथ है। ठीक है ना, जब एट्रियम से ब्लड जो है वेंट्रिकल्स में जाएगा, ठीक है, उसका ताल्लुक इससे है। ठीक है, जब जहाँ पे जाएगा ये लब का है। ठीक है, और अब देखेंगे एटीएम का फंक्शन इस पे डिपेंडेंट है। जब ये फिल हो जाता है तो ये बंद होते हैं, जब प्रेशर जो है जब ये डेवलप होता है। क्लियर बात? अब जो कि आपके दूसरा जो है जो डब है वो आउट ऑफ दी वेंट्रिकल से ये आउट जब होते हैं तो उस टाइम की बात करता है। ठीक है, तो दूसरा जो है वो आउट हो रहा है, यानी कि जो ब्लड का एट्रियम से वेंट्रिकल्स में इंटर होना और वेंट्रिकल से ब्लड का निकलना, ये लब एंड डब है। ठीक है, तो अगर जब एट्रियम से इंटर होगा वेंट्रिकल्स के अंदर तो ये लिंक करेगा एट्रियम के साथ। ठीक है, अगर एट्रियम वीक होगा तो वो भी ऑटोमेटिकली लिमिट यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लेंगे। ठीक है, और डब की बात करेंगे, डब जब बात करेंगे तो डब में वर्टिकल का रोल आएगा, क्योंकि यहाँ पे हमने जब लास्ट में देखा था कि यहाँ पे प्रेशर्स की डेवलपमेंट है। अब इसमें क्या है, फीचर्स क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इसमें, अब हम सब डिफरेंट बात करते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड, ऑटोमेटिक कंट्रैक्शन ऑफ पीरियड एंड पार्ट ऑफ इजेक्शन ऑफ पीरियड। ठीक है, सेकंड हार्ट साउंड प्रोटोडायस्टोलिक एंड पार्ट ऑफ एसोमेट्रिक रिलैक्सेशन। अगर थर्ड यहाँ पे आ रही है तो रैपिड फिलिंग फेज है, और फोर्थ हार्ट साउंड इज आर्टेस्टोलिक है। अब ये लॉन्ग होगा, सॉफ्ट होगा और पिच्ड होगी और रिजेम्बलेंस विद द वर्ड लब, जबकि सेकंड हार्ट साउंड जो है वो शॉर्ट है, शार्प है, हाई है, पिचड है और ये डब होगा। अच्छा, अब जो थर्ड हार्ट साउंड है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो ये थर्ड हार्ट साउंड जो है बेसिकली हमें बहुत ही लो पिचड होती है। ठीक है, और फोर्थ तो हमें बिल्कुल ही हम सुन नहीं सकते। ठीक है,
तो अगर हम ये सुन नहीं पाते तो इट्स मीन कि ये जो आपकी तो हम इसे नॉर्मल जो हमारे पास स्टेथोस्कोप्स हैं इनसे उसको फोर्थ हार्ट साउंड को नहीं सुन सकते, ठीक है। और थर्ड हार्ट साउंड जो है वो भी इतनी क्लियर नहीं आती। अच्छा, अब जो इसके काजेज हैं वो पहले बता चुका हूँ कि अभी क्लोजर ऑफ द आर्टियो वेंट्रिकल वाल्व बिकॉज ऑफ सेमिल्यूनियम वाल्व, रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स, ये थर्ड हार्ट साउंड है। कंट्रैक्शन ऑफ द एट्रियम, ठीक है। ड्यूरेशन जो है वो इस पे दी हुई है। फर्स्ट हार्ट साउंड की 0.1 से 0.17 है, और सेकंड हार्ट साउंड की 0.1 से 0.14 है, और थर्ड की 0.07 से 0.1 है, और फोर्थ की 0.02 से 0.04। ये बहुत ही मतलब बहुत ही मिनट मिली से, क्योंकि ये बहुत कम है। तो कितने साइकिल्स होते हैं? 25 to 45 सेकंड्स होते हैं, साइकिल्स पर सेकंड होते हैं, और 50 सेकंड होते हैं, फिर 1 से 6 है, फिर 1 to 4 है। अब इसको कैसे हम करते हैं? कोइंसिडेंस विद पीक ऑफ आर, जो फर्स्ट आपकी जो है लब की वो आर से कटती है, और उसके बाद जो आपकी सेकंड जो है स्टार्ट वो टी से वेव से करती है, और थर्ड है टी और पी के दरमियान है, और फोर्थ जो है पी और क्यू के दरमियान है, ठीक है। और फोनोकार्डियोग्राम के ऊपर 9 to 13 आती हैं, फिर 4 to 6 है, 1 to 4 है, और फिर एंड में 1 to 2 है। अब जो कार्डिक आउटपुट की बात कर लेते हैं। The volume of blood each ventricle pumps has a function of time which is expressed in liter per minute is called cardiac output. Cardiac output जो कि ml per minute होता है, stroke volume and heart rate, ठीक है। The average resting heart is 70 beats per minute, and average stroke volume of blood pumped per beat by each ventricle is 70 to 80 ml per beat. The average cardiac output of an adult person is 5500 ml, total 5.5 liter per minute। और इस पर जो फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, बेसिक लेवल ऑफ बॉडी मेटाबॉलिज्म, एक्सरसाइज, पर्सन एज एंड साइज ऑफ द बॉडी। और हेल्दी मैन के अंदर वो 5.5 to 5.6 लीटर पर मिनट, एंड हेल्दी वुमेन में 4.9 है। तो इसको आप और ऑलमोस्ट 5 कह सकते हैं कि 5 जो है कार्डिक आउटपुट इज नॉर्मल, ठीक है। कार्डिक इंडेक्स इज कैन बी डिफाइन कार्डिक आउटपुट पर स्क्वायर मीटर ऑफ बॉडी सरफेस एरिया। अब कार्डिक आउटपुट इंक्रीजेस इन प्रोपोर्शन टू सरफेस एरिया ऑफ द बॉडी। मतलब कार्डिक इंडेक्स को हम किसी को आइडेंटिफाई करना है तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि कार्डिक आउटपुट कितना है, और कार्डिक आउटपुट से हम फिर उसको हम करेंगे पर स्क्वायर मीटर ऑफ बॉडी सरफेस एरिया जो है उसको हम करेंगे। तो फॉर एग्जांपल 70 kg ह्यूमन बीइंग हैज अ बॉडी सरफेस एरिया ऑफ 1.7 square meters, which means normal average cardiac index for adult is about 3 liter per minute per square meter of the body surface area। तो इसमें हम इसको रेगुलेशन का डिटेल से स्टडी नहीं करते। इसमें मिनस रिटर्न है, पेरिफेरल रेजिस्टेंस कितना है। पेरिफेरल रेजिस्टेंस क्या होता है कि जो आउटपुट लेवल्स वेरीज इज इक्वल टू दी चेंजेस इन दी टीपीआर, यानी कि आपका जो पेरिफेरल एरियाज है वहाँ पे रेजिस्टेंस कितनी हो रही है। जैसे कैप्रीज के अंदर इधर हार्ट रेट इंक्रीज हार्ट रेट, टू फैक्टर कैन मेक हार्ट पंप बेटर देन नॉर्मल नर्वस स्टिमुलेशन एंड हाइपरट्रॉफी ऑफ द हार्ट मसल्स। हाइपरट्रॉफी और नर्वस स्टिमुलेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब फॉर एग्जांपल आप लोगों ने पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम को पढ़ा होगा। तो पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम में क्या होता है कि एक फेयर फेज है, एक क्या फेज, कौन सी फेज है, जिसे हम कहते हैं फाइट एंड फेयर फेज। दूसरा कौन सा फेज है? फाइट एंड फ्लाइट सर। दूसरा कौन सा है? ये तो मैंने बता दिया, लाइट। लाइट। बल्कि जो काम होता है इसमें बंदा काम होता है जिसमें, ठीक है, जिसमें आपको जो है फेयर, एक में फेयर होता है, दूसरे में फाइट एंड फ्लाइट होता है, ठीक है। तो अब अगर आपकी दोनों कंडीशन में कार्डिक आउटपुट जो है वो डिफरेंट होती है, इसमें नर्वस स्टिमुलेशन होती है, और अगर हार्ट के मसल्स जो हाइपरट्रॉफी हो जाए तो फिर जाहिर बात है उसका भी
दोनों जो है अफेक्ट करते हैं। तो हार्ट के कैसे हाइपरट्रॉफी होती है, जब हम वर्क लोड इंक्रीज कर दें तो हार्ट मसल्स जो हैं वो इंक्रीज इन मास एंड कंट्रैक्टाइल स्ट्रेंथ एंड मसल्स कैन पंप 30 to 40 लीटर पर मिनट। जब वर्क लोड ऐसे इंक्रीज होगा तो जाहिर बात है इसका ऑटोमेटिकली इफेक्ट पड़ेगा। अब इफेक्ट ऑफ डिक्रीज हार्ट रेट, कॉरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज जब हो जाएगी तो फिर जाहिर बात है हार्ट के मसल्स को जो है ब्लड की न्यूट्रिशन की सप्लाई नहीं होगी, जिससे हम लोग उसके हार्ट अटैक का चांसेस बढ़ जाते हैं, जिसका हमने उसमें भी स्टडी किया था जब हमने ईसीजी स्टडी कर रहे थे। Inhibition of nervous excitation of the heart, pathological factor that cause abnormal heart rhythm and the rate of heart beat, such as valvular heart disease, increased arterial pressure against which is the heart must pump, such as in the hypertension, congenital heart disease, myocarditis and cardiac hypoxia. और स्ट्रोक वॉल्यूम जो है 3 वेरिएबल्स एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, ठीक है, टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस एंड कॉन्टैक्टिलिटी। फ्रैंक्स टेलिंग मैकेनिज्म है ये, इससे ज़्यादा आपका लिंक नहीं है, जिसने स्टडी करना हो तो वो स्टडी कर सकता है इससे, ठीक है। और पैथोलॉजिकल हाई एंड लो कार्डिक आउटपुट्स जो हैं वो बेरी में हो जाता है। इसको जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई ये प्रॉब्लम कौन पे होते हैं, ठीक है। तो बेरी डिजीज़ है, इसके अंदर विटामिन B1 की कमी हो जाती है, ठीक है, तो उसमें कार्डिक आउटपुट इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। आर्टोवीनस फिस्टोला जो है, शंट कहते हैं, ठीक है, उसके अंदर भी ये अकर जाता है। मेजर आर्टरी जो है, व्हेन एवर फिस्टोला अकर्स बिटवीन द मेजर आर्टरी एंड मेजर वेन, tremendous amount of blood flow directly from the artery into vein. अब tremendous amount of जो है वो डायरेक्ट आर्टरी से वेन जल जाती है, इस वजह से प्रॉब्लम होना शुरू होती है। हाइपोथायरॉयडिज्म जो है, थोराइडिज्म जो है, इसमें भी प्रॉब्लम होता है, इंसुलिन की यूजेज ज़्यादा हो जाती है, इसमें वेस्कुलराइजेशन प्रॉब्लम होती है। एनीमिया जिसमें ब्लड लॉस हो जाता है, जिसके विस्कोसिटी जो है वो रिड्यूस होती है पेरिफेरल एरियाज के अंदर। लो कार्डिक आउटपुट, कार्डिक फैक्टर्स हैं इसमें, हार्ट डैमेज बिकॉज ऑफ एनी रीजन, कोरोनरी ब्लड वेसल ब्लॉकेज, ठीक है, सीवियर पल्मोनरी हार्ट डिजीज, मायोकार्डिटिस, इमोबिलिज्म, hemorrhage, and non-cardiac factors decrease blood volume, acute venous dilation, obstruction of large vein, decreased tissue mass. तो हार्ट रेट है, हार्ट रेट को हम लोग रेगुलेट करते हैं नर्वस कंट्रोल से, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। सेंसरी इनपुट कितनी है कि भी आप प्रोवाइड ब्लड प्रेशर है, ऑक्सीजन कितना है, कंटेंट कितना है, सब कुछ इसमें आता है, ठीक है। और इसमें अलावा केमोसेप्टर्स हैं, बायोसेप्टर्स हैं, बैरोसेप्टर्स जो हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो इसके बाद एनाटॉमी शुरू हो रही है, और केमोसेप्टर्स, और इसमें आपके जो ये बेसिकली केमोसेप्टर्स एंड बैरोसेप्टर्स जो हैं ये बेसिकली रोल प्ले करते हैं आपके रेगुलेशन के अंदर, कि आपने किस तरह से ब्लड का कॉर्टिक बॉडी में और कॉर्टिक सिनस के अंदर किस तरह से काम करना है, और ये दोनों रिसेप्टर्स जो हैं वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसमें कॉर्टोइड सिस्टम जो है, कॉर्टोइड सिस्टम इसमें इस रिलेशन एट bifurcation of common carotid artery and beginning of the internal carotid artery, it contains receptors that monitor the changes in blood pressure, baroreceptors, and inverted by the branch of the glossopharyngeal nerve. A rise in blood pressure causes slowing of heart rate and vasodilation of the arterioles. Carotid body, it is a small structure that contains a combination of chemical receptors and lies posterior to bifurcation.
नजर आ रहा है आप लोगों को? बंद हो गया? यस सर, आ रहा है नजर। सर नजर आ रहा है। आ रहा है? सर अब बंद हो गया, अ, अब नहीं नजर आ रहा। सर अब नहीं नजर आई स्क्रीन। अब आ रही है? अब तो अब सबको आ रहा है। नो सर, अब आ रहा है। हम्म। अब केमिकल रिसेप्टर्स हैं, इसमें केमोरिसेप्टर्स कह रहे थे हम लोग, जिसमें CO2 और O2 का लेवल जो है वो मेजर करते हैं सेंसिटिव टू हाई कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन कंटेंट इन द ब्लड। अब कार्योटाइड, रीवा कैमरा बंद कर दो। ठीक है, ये इसको हम लोग फिर बैरोसेप्टर्स केमोसेप्टर्स की यहाँ पे बताया गया है कहाँ पे किस तरह से है। फिर ये पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम और उसके बाद एंड में नर्वस सिस्टम की सिंपैथिक नर्वस फाइब्रस की यहाँ से लिंक होते हैं। ठीक है, और ये आपको यहाँ पे अगर आप देखें इसके अंदर तो अगर आप देखें यहाँ इस पॉइंट के ऊपर कॉर्टेड बॉडी कीमोसेप्टर्स हैं यहाँ पे, ये देखें यहाँ पे कीमोसेप्टर्स हैं इस पॉइंट के ऊपर। ठीक है, ये ओर्टा से निकल रहे हैं और बायोसेप्टर्स जो हैं वो ओर्टा के ऊपर मौजूद है। ठीक है, और ये डायरेक्ट लिंक करते हैं ब्रेन के साथ। ठीक है, ये देखें यहाँ पे जब ये जाएंगे और फिर इसके बाद नीचे जो है सिंपैथिक नर्वस सिस्टम है और नीचे जो है आपका फिर पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम जो है वो ऐसे नोड के ऊपर लगा हुआ है। ठीक है, क्लियर बात? यस सर। जी सर। तो उसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि बाकी जो चीज़ें वो एनाटॉमी की चीज़ें आ रही हैं। ठीक है, तो अगर आपने एनाटॉमी की जो चीज़ें हैं, ठीक है, तो इनको हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। और इसके बाद जो है ब्लड वेसल्स, ये सारा बात पार्ट जो है वो एनाटॉमी का है। तो इसमें ब्लड प्रेशर को हम लोग अक्सर, आपको मैं थोड़ा सा ये इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ। तो ब्लड प्रेशर जो है फ्लोइंग ऑफ ब्लड अगेंस्ट द वॉल ऑफ द वेसल्स, फ्लोइंग ऑफ द ब्लड अगेंस्ट द वॉल ऑफ द ब्लड वेसल। इसमें स्टॉलिक ब्लड प्रेशर होता है और डायस्टॉलिक ब्लड प्रेशर होता है। स्टॉलिक ब्लड प्रेशर इंक्रीज द प्रेशर इन द आर्टरी व्हेन हार्ट इज एक्टिवली पंपिंग द ब्लड। डायस्टॉलिक ब्लड प्रेशर एंड increase pressure in the artery when heart is resting between the two beats, between the beats। ठीक है, स्टॉलिक ब्लड प्रेशर की बात अगर हम कहते हैं ना, एक बड़ा एक ऊपर वाला नीचे वाला, ठीक है ना, तो वो स्टॉलिक डायस्टॉलिक ब्लड प्रेशर की बात कर रहे होते हैं। तो पहला जो प्रेशर, पहला जो होता है स्टॉलिक जो होता है, जब उसकी बात कर रहे होते हैं तो उस वक्त हम कहते हैं कि जो हार्ट प्रेशर इन दी आर्टरी, जो आर्टरी के अंदर कितना प्रेशर है और हार्ट पंप कर रहा है एक्टिव कंडीशन, एक्टिव स्टेज के अंदर। जब हम दूसरे की बात डायस्टोलिक प्रेशर की बात करें तो उस हम कहते हैं कि हार्ट जो है उस टाइम रेस्टिंग कंडीशन में होता है और प्रेशर, वो भी प्रेशर ही इंडिकेट हो रहा होता है मगर वो रेस्टिंग कंडीशन में होता है और वो रेस्टिंग कंडीशन कौन से बीट्स के बीच में होता है। और इसके अलावा एक और टर्म जो होती है हम यूज करते हैं मीन आर्टियल प्रेशर। ठीक है, वो दोनों मीन आर्टियल प्रेशर जो होता है ये बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि जो आपके उसके अंदर जो डायस्टोलिक और जो आपका जो होता है स्टॉलिक ब्लड प्रेशर, उसकी हम बात कर रहे होते हैं कि उस वक्त कितना जो है आपका उसका जो मीन होता है, दोनों का जो मीन होता है उसके हम उसके अंदर हम बात कर रहे होते हैं कि डायस्टोलिक और स्टॉलिक का दोनों का जो होता है, और ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पल्स प्रेशर के करीब करीब भी ये होता है। तो डिफरेंस बिटवीन स्टॉलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर पल्स प्रेशर कहते हैं। ठीक है, और
mean arterial pressure is term used to the medicines to describe the every blood pressure in individual। ठीक है, इसमें एक कार्डिक साइकिल की बात भी कर लेते हैं हम लोग इसको। क्लियर बच्चे बात? जी सर। यस सर। तो कोई क्वेश्चन? एनी क्वेश्चन? नो सर। सर कुछ बच्चे वेटिंग पे है। बच्चे वो एक ही स्टूडेंट है। तो आज काफी सारे लोग आए हैं, 40 स्टूडेंट्स आए हैं आज, कल तो कम थे। तो बच्चे पे यहाँ तक हम खत्म कर लेते हैं। ठीक है, आपका टॉपिक जहाँ तक होगा ये जो हमने जहाँ तक कहाँ तक खत्म किया है, ये जहाँ पे इनकी एनाटॉमी शुरू हो रही है ना, इधर से वेन्स ब्लड वेसल्स की, उससे पहले पहले। ठीक है ना, ये यहाँ तक। ठीक है बच्चे? यस सर। हाँ, यहाँ हाँ, इससे पहले पहले जो है वो आपका सिलेबस होगा, और उसके बाद जो है बाकी चीज़ें इसके अंदर। अगर आपने टेक्नोलॉजी याद करनी है ब्लड प्रेशर की और पल्स प्रेशर की, मीन आर्टियल प्रेशर, स्ट्रोक वॉल्यूम, तो ये आप लोग याद कर लें। ठीक है, तो जी सर। हाँ सर और प्रैक्टिकल्स आपने कहा था कि आप ना पेपर से पहले हमें कुछ प्रैक्टिकल्स दे देंगे, फिर हम वो ना फाइनल्स के लिए तैयार कर लेंगे। हाँ, मुझे आपने याद करवाना है, मैं आपको वो भी शेयर कर दूंगा। जी सर इंशाल्लाह। मुझे याद करवा दीजिएगा तो मैं आपको वो सेंड कर दूंगा। तो उसको आपने देख लेने हैं। वो 3 एक होंगे, एक क्लॉटिंग वाला होगा, ब्लड क्लॉटिंग वाला होगा, और एक जो है ब्लड प्रेशर मेजरमेंट का होगा, और एक और भी हम कर लेंगे। 10-10 नंबर के वो 3 आ जाएंगे। ठीक है बच्चे? जी सर। सर आप हमें स्लाइड शेयर कर देंगे ना, फिर हम यस वो खुद सर। ही कर लेंगे। मैं कर देता हूँ बेटा शेयर आपके साथ। जी सर, थैंक यू सो मच। सर आज करेंगे या? मुझे रात को याद करवा देना। ओके सर। ओके, थैंक यू बच्चों, अल्लाह हाफिज। थैंक यू सर। सर अल्लाह रिकॉर्डेड हाफिज। लेक्चर भी सेंड कर दीजिएगा। जी बच्चे? अल्लाह हाफिज। सर रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी सेंड कर दीजिएगा, हाँ कल बच्चों, का भी और आज का। मैं कर दूंगा शेयर, जितने पिछले हैं सारे शेयर कर थैंक दूंगा। यू सर। थैंक यू Thank सो you. मच सर। अल्लाह ओके, हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज सर। अल्लाह हाफिज सर। अल्लाह हाफिज।